हरे भरे जंगल में एक नन्ही चिड़िया रहती थी जिसका नाम पीलू था। पीलू हमेशा आसमान की ओर देखती और उड़ना चाहती थी, पर वह उड़ नहीं पाती थी, जिसकी वजह से जंगल के सभी पक्षी उस पर हंसते थे। पीलू हर रोज उड़ने की कोशिश करती पर उड़ नहीं पाती। बहुत कोशिश के बाद पीलू उड़ने लगी, जिसको देखकर जंगल के सभी जानवर पीलू का हौसला बढ़ाते हैं। लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो दोस्तों और बेल बजाना ना भूलो।